टन का एसी है और इसमें आउटडोर लीकेज का प्रॉब्लम आ रहा है। गैस इसमें हमने डाली थी ऑलरेडी, यस्टरडे हमने इसमें गैस स्टार्ट की थी, लेकिन इसमें फिर लीकेज का प्रॉब्लम आ रहा है। और लास्ट टाइम हमने इसको वेल्डिंग भी किया था, इसका ब्लू साइड से लीकेज थी, लेकिन आज इसका कंडेंसर लीकेज है। तो अभी हमने इसको प्रेशर दिया है, तो अभी इंशाल्लाह इसकी लीक चेक करते हैं और आपको दिखाते हैं। ये हमने इसकी ऑलरेडी लीक ट्रेस करके रखी है, ये आप देख सकते हैं। ये देखें, ये पाइप बहुत बारीक होता है जो कंडेंसर में होता है, तो इसको बड़े एहतियात के साथ और लो टार्च पे इसको वेल्डिंग किया जाता है। तो जब भी वेल्डिंग करना है कंडेंसर वाले पाइप को, आप कोशिश करेंगे इसकी जो आँच है उसको, उसका जो फ्लेम है वो लो रखें, इससे वेल्डिंग भी बेहतर होगी और दूसरा जो पाइप होगा वो भी महफूज रहेगा। तो जैसा कि हमने इसकी लीकेज हमको मिल गई थी आसानी से, और हमने इसको अभी रिपेयर कर दी है, इसकी वेल्डिंग कर दी है। तो ये देख सकते हैं आप। अभी ये हम इसमें वैक्यूम करेंगे और उसके बाद गैस चार्ज करेंगे। अभी हमने इसमें इसका वैक्यूम किया है गैस की मदद से। उसके बाद हमने इसमें गैस चार्ज किया और ये देख सकते हैं कि वर्किंग में आ चुका है। और हम अभी इसमें गैस चार्ज कर दें।